रमज़ान का जो महीना होता है ये टाइम हमारे लिए बहुत बिज़ी तो होता ही होता है इसके साथ बहुत स्ट्रेसफुल भी होता है और एक ही वक्त पे तमाम रोज़ेदारों ने रोज़ा जो है अपना अवतार करना होता है और इन तमाम मामला में शेफ़ को जिन चीज़ों का ख्याल रखना होता है वो ये है कि तमाम खाने एक ही कंसिस्टेंसी के साथ उनको सर्व हो रमज़ान का वक्त बहुत बिजी होता है और हमारे हमें अमले की किल्लत का भी बड़ा सामना करना पड़ता है कि स्टाफ शॉर्ट होता है अक्सर लोग जो होते हैं रोजे की हालत में होते हैं तो इन तमाम चीज़ों के दरम्या में इस बात को मुमकिन बनाना कि जो हमारा खाना है वो ना सिर्फ जायके में अच्छा है प्रेजेंटेबल है बल्कि स्टैंडर्ड क्वालिटी पर भी बन रहा है ये एक बड़ा कठिन टास्क होता है जो कि किचन के इन्वायरमेंट में एक जो हमारा टेंशन है और जो स्ट्रेस लेवल है उसको बढ़ा देता है रमज़ान में जो लोग हमारे रेस्टोरेंट में अपना रोज़ा रोज़ाफतार करने के लिए आते हैं वो लोग ऐसे खाने खाना चाहते हैं जो ना तो सिर्फ मिर्च मसाले जिनमें कम हो और बल्कि तबियत पे भी जो है ज्यादा भारी पनना महसूस हो और ये तमाम चीजें हमने मेक श्योर sure करनी होती हैं रोजे की हालत में रहते हुए खाना बनाने के मराहल में मुझे उन ब्रांड्स पर इन्हसार करना होता है जो कि इस बात को मुमकिन बना सके कि मेरे जो खाने की जो क्वालिटी है वो अफेक्ट नहीं होगी और जैसा कि कढ़ाई गोश्त बनाते हुए नॉर का टोमेटो प्यूरी और सेक बनाते हुए नॉर का डैमिक ग्लेस इस बात को मुमकिन बनाते हैं कि मेरा खाना जो है वो हमारे रेस्टोरेंट की एग्जैक्ट क्वालिटी पर सर्व हो रहा है और इस चीज़ को मैं बगैर चखे जो है मुमकिन बना सकता हूँ कन्ौर की मसनूआत जो है ये फ्लेवर तो एक देती ही देती हैं खानों में मगर उसके साथ साथ ये कॉस्ट इफेक्टिव भी हैं और हमारी जो लेबर कॉस्ट और फूड कॉस्ट है उसको भी कंट्रोल करने में हमारी बहुत मान और मददगार हैं हम टोमेटो प्यूरी यूज करते हैं डेमी डेमिक्लेव यूज़ करते हैं क्योंकि हमें बहुत बड़े पैमाने पर पे प्रेप करनी होती है तो ये तमाम जो सोलूशन हैं ये हमारे लिए बहुत हेल्पफुल हैं और हमारे लिए बहुत से चैलेंजेस हैं उनको रिजॉल्व कर देते हैं रमजान में मेरे लिए मेरे अमले की और मेरे कस्टमर की सेटिस्फैक्शन मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है रमज़ान क्योंकि शेयरिंग का दर्श देता है हम सबको तमाम चीजें और तमाम काम मिल बांट के करने चाहिए तो इन तमाम चीजों के दरम्यान में खाने की कॉस्ट और खाने का अच्छी सेहत और अच्छी प्रेजेंटेशन के साथ कस्टमर को सर्व होना ये मुमकिन बनाता है और यह तमाम एक्सपीरियंसेस मैं चाहूँगा कि मेरा स्टाफ जो है मिलके एक्सपीरियंस करे। रमज़ान में जब आपका रेस्टोरेंट गाहकों से खचाखच भरा हुआ हो और आपके रेस्टोरेंट का इज़्ज़त वकार दाव पर लगा हुआ हो तो उस वक्त आपको उन ब्रांड्स पर इन्हसार करना चाहिए जिस पर आप इतम कर सकें